फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यहाँ पे आपको ऑटोमोटिव रिपेयर, मेंटेनेंस और टेक्नोलॉजी से जुड़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। और अगर कोई प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं, मैं रिप्लाई जरूर दूंगा। तो चलिए फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।